दिखाऊं ऐसे। ये रही हमारी स्पोर्ट्स कार। इसको आज मैं अपने हाथों में खींच के दिखाता हूँ। तो दोस्तों क्या लगता है आपको, क्या मैं मेरी 2000 किलो की स्पोर्ट्स कार को खींच पाऊंगा? बिल्कुल भी नहीं। चला जा, खींच के दिखा दो तुझे। हाँ, खींच दूंगा। 1 2 3। आप तो बाहुबली हो। खींच दी मैंने अपनी 2000 किलो की स्पोर्ट्स कार। जोर लगा, जोर लगा। जोर लगा, जोर लगा, तू भी जोर लगा। बाहुबली है तो तुम बाहुबली का क्या काम? अबे रुक जा, रुक जा, रुक जा, रुक जा। अरे रोको, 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 रोको। अगर ये नहीं रुकती ना, सीधे 1 करोड़ यहाँ जाके घुस जाता। अबे मेरा अरे कार तो मारेगा ये। रुको।